नमस्ते प्यारे दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर विनोद कुमार तथा आप देख रहे हो स्वामी दयानंद नेचुरोपैथी हॉस्पिटल का चैनल। दोस्तों, आज हम बताएंगे कि कैसे आप अपनी खांसी को नेचुरली ठीक कर सकते हो। तो देखिए दोस्तों, खांसी कोई बीमारी नहीं है तथा खांसी होना का मतलब यही है कि आपकी छाती में, आपकी श्वास नली में एक कफ जमा हुआ है। कुछ फॉरेन पार्टिकल्स इकट्ठा हुए हुए हैं तथा आपको सांस लेने में दिक्कत आ रही है। तो उसको क्लियर करने के लिए जो नेचुरल रिफ्लेक्स है, जो फोर्स है, जो शक्ति है, उस कफ को बाहर निकालने के लिए, तो उस रेशे को बाहर निकालने के लिए, उस बलगम को बाहर निकालने के लिए, तो वो आपको खांसी आती है। तथा यह खांसी जब भी आती है नॉर्मली 10 दिन में अपने आप ही ठीक हो जाती है, बट नहीं होती तो दो रीजंस मेन हो सकते हैं। एक तो जो 21 दिन से पहले पहले नेचुरली खत्म हो जाए, एक जो 21 दिन के बाद भी चलती रहे। तो दो तरह के कारणों को हम कह सकते हैं। वन इज एक्यूट कफ, सेकंड इज क्रोनिक कफ। एक्यूट कफ में क्या बलगम आता है, रेशा आता है, कॉमन जुकाम रहता है तथा जो आपका ब्रीथिंग सिस्टम है वो डिस्टर्ब हो जाता है इस कफ से, तो आपको खांसी आती है तथा उसमें रेशा आता है। कभी कभी शॉर्ट पीरियड में आपको खांसी ऐसी भी आती है जिसमें कफ नहीं आती, आता सूखी खांसी आती है। दूसरे रीजंस में क्रोनिक खांसी है जिसमें 21 दिन से ज्यादा खांसी आती है। इसमें क्या है कि आपके जो ये लंग्स हैं, दो लंग्स, इसमें इंफेक्शन हो गया है, इसमें इन्फ्लेमेशन हो गया है, आपको तेजाब बनता है तथा तेजाब रिफ्लेक्स होता है, GRD, तो उसकी वजह से आपको खांसी आती है। तीसरा हो गया। चौथा जो है आपको स्मोकिंग की समस्या है जिसकी वजह से आपको खांसी होती है। अस्थमा की समस्या हो सकती है। हर्निया जिनको है, जिनके पेट के कहीं किसी भी हिस्से का इंटरनल स्किन फट गई है, उनको भी खांसी होती है तथा उसकी वजह से उनको हर्निया में पेन होता है। हार्ट डिसीज है, लंग कैंसर है, इनमें भी आपको खांसी होती है। तो आइए हम सीखते हैं कि कैसे इसका नेचुरल इलाज किया जाए। उससे पहले आपको सिम्टम बता दें। देखो, सिम्टम है रिफ्लेक्स है, जैसे तेजाब का रिफ्लेक्स बनता है ऐसे ही कोई फंसी हुई चीज को बाहर निकालने का रिफ्लेक्स होता है, रिवर्स, यानी धक्के से जो ऑक्सीजन है वो भी बाहर निकाल देते हैं हम। टोटल ऑक्सीजन बॉडी को नहीं मिलती खांसी अगर होती है किसी व्यक्ति को। चेस्ट में टाइटनेस आएगा, खांसी की आवाज आती है, साउंड आती है, जैसे कोई कुत्ता भौंक रहा होता है ऐसा लगता है। शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथिंग, सांस लेने में दिक्कत आती है। तो आइए इसका कैसे इलाज करते हैं हम वो बता देते हैं। अवॉइड द केस इज द बेस्ट नेचुरल ट्रीटमेंट ऑफ कफ। देखो, जो केस हैं उनको अगर हमने खत्म कर दिया तो जो खांसी है वो जिंदगी भर के लिए आपकी खत्म हो जाएगी। तो यह केस कौन से हैं वो मैंने बता चुका हूं। वैसे एक चरक संहिता है किताब, बहुत बढ़िया, चरक ऋषि ने लिखी थी आयुर्वेद में। इसमें बहुत सारे रीजन बताए हैं कि जो वात पित्त कफ है ये तीनों की खांसी होती है। वातस खांसी होती है, पित्तस खांसी होती है तथा कफज जो खांसी होती है, वात पित्त कफ की। तो इनको रोकने के लिए इनके जो केस हैं वो हटाने होंगे। देखो, अगर आपको कफ वाली खांसी है, शॉर्ट पीरियड में बलगम आता है जिसमें, उसमें आपको ऑयली फूड बिल्कुल खत्म कर देना है। यदि सूखी खांसी है उसमें आप देसी घी खा सकते हो, बट जो कफ वाली खांसी उसमें देसी घी भी कुछ समय के लिए हम अवॉइड करते हैं। रिफाइंड ऑयल तो बिल्कुल नहीं खाना। अगर इससे आप निजात प्राप्त करना चाहते हो, नॉन वेज एग्स भी नहीं खाने, क्योंकि यह सब
आपकी फैट को बढ़ाते हैं और फैट आपके लंग्स में डस्ट पैदा करते हैं जिसकी वजह से खांसी होती है। फास्ट फूड, जंक फूड, आउटसाइड फूड, कई लोगों को ज्यादा खाने की आदत होती है, वो ज्यादा खाने की आदत नहीं रखनी। तथा इसके अलावा दिन में सोना, यह है आलसी लोगों का काम होता है। 8 घंटे रात को सोया जा सकता है, तो दिन में सोने की कोई आवश्यकता नहीं है। शाम को रात को 7 बजे सोइए, सुबह 3 बजे उठ जाइए। सिंपल। अगर जिंदगी में कभी आप चाहते हो कि आपको खांसी ना हो, आपको कितना तकलीफ होता है, आप थक जाते हो, आपकी एनर्जी जितने खाने में को यूज करते हो वो सारी की सारी एनर्जी उस डस्ट को बाहर निकालने में यूज होती है, जबकि उस डस्ट को नेचुरल वे से हम बाहर निकाल सकते हैं, टॉयलेट के माध्यम से, पसीने के माध्यम से। ओके, तो ऐसा खांसी की कोई आवश्यकता नहीं है। ऑयली फूड खा के पानी पी लेना, इस तरह की खांसी तो कोई भगवान भी नहीं बचा सकता। आपने तला हुआ कोई सामान खाया, वैसे तो तला हुआ खाना ही नहीं चाहिए, अगर खा लिया तो उसके साथ पानी पी लेना। ओके, तथा अब जो है क्रोनिक खांसी है, जो क्रोनिक कफ है, उसको हटाने के लिए हम क्या करेंगे? शुगर की मिठाइयां जो है वो नहीं खानी आपने, कोल्ड ड्रिंक्स, सॉफ्ट ड्रिंक्स नहीं पीना, साल्टी खट्टा मीठा खा लेते हैं वो नहीं खाना, मैदे का फूड नहीं खाना, तंबाकू स्मोकिंग बिल्कुल नहीं करनी। ओके, इसके साथ कई लोगों को बहुत छेती खा लेती हैं, वो खाते ऐसे हैं छेती, तो वो आपके ग्रास नली में नहीं जाता, वो श्वास नली में चला जाता है, तो इन्फेक्शन हो जाता है, बहुत भयंकर इन्फेक्शन हो जाता है। जब भोजन आपके भोजन नली में ना जाए, उस श्वास नली में चला जाए, तो इस इन्फेक्शन की वजह से भी खांसी आपकी खत्म नहीं होती। तो धीरे धीरे खाइए, 32 टाइम चबाइए, चबाते रहिए, पानी बन जाए तो निगलिए। ओके, अति मैथुन, चरक ऋषि ने कहा है कि आदमी को जो 8 मैथुन होते हैं, तथा इन मैथुन को नहीं करना चाहिए, तथा जिनका शादी हो गया है तथा जिनका बेबी गोल है, उनको भी बहुत संयम से ऋतुगामी होना चाहिए। तथा जो भी स्त्री प्रसंग करते हैं तथा जो भी अति मैथुन करते हैं, उनकी खांसी को भगवान भी नहीं रोक सकता। इसलिए आपको चाहिए कि अति मैथुन जितने भी हैं टोटली बंद कर दो। कंट्रोल ऑन माइंड, स्टॉप अनकंट्रोल्ड माइंड, अपने मन का जो है के ऊपर कंट्रोल करना है, तभी आपकी जो क्षय हो गया है बीमारी, उसकी वजह से जो खांसी होती है वो भी ठीक हो जाएगी। इसके अलावा मैंने ऑलरेडी केस को सॉल्व करने के लिए नेचुरोपैथी वीडियो बना दिए हैं। नेचुरोपैथी ट्रीटमेंट ऑफ एसिडिटी, कार्ड्स में आप देखिए, नीचे लिंक्स में देखिए, एंड में बताऊंगा। तो एसिडिटी कैसे खत्म करते हैं उसका वीडियो देखिए। अस्थमा को टोटली नेचुरली क्योर करने का वीडियो बन चुका है, उसको देखिए। हर्निया को कैसे क्योर किया जाता है नेचुरली, उसके वीडियोस हैं, वो देखिए कार्ड्स में। सेकंड स्टेप, खांसी जो है, आपको मैंने बताया कि कफ का दूषित होना, कुपित होना, तथा उसका जो रीजन है आपका डेली एक्सरसाइज ना करना। तो 0 to 20 किलोमीटर वॉकिंग प्लान आप चलिए सुबह और शाम, अर्ली मॉर्निंग तथा इवनिंग में आपको डेली चलना चाहिए। 1 घंटा सुबह, 1 घंटा शाम। ऐसे रनिंग कर सकते हो, जॉगिंग कर सकते हो। एक्सरसाइज, बॉडी का मूवमेंट होना बहुत जरूरी है, ताकि वो फैट जो एक्स्ट्रा है बॉडी में वो बर्न हो जाए। यूज मोर वाटर, ताकि वो थिन हो जाए, आपका जो बलगम है बॉडी से आपके पेशाब के माध्यम से, आपके टॉयलेट के माध्यम से बाहर निकल जाए। अदरक यूज कीजिए, हल्दी यूज कीजिए, लहसुन यूज कीजिए, ये सभी आपका जो है कफ बॉडी से निकाल देंगे। तो 3 बहुत सिंपल स्टेप्स हैं। अवॉइड द केस इज द बेस्ट नेचुरल ट्रीटमेंट। वो केसेस क्या हैं? ऑयली फूड है मेन, इसके अलावा बहुत सारी लिस्ट बताई हुई है। कम्युनिटी, जब इसको सब्सक्राइब कर लोगे चैनल, उसमें कम्युनिटी का इसका फोटो भी मैं डाल दूंगा, ताकि आपको क्लियर दिखे कौन कौन सी चीजें अवॉइड हैं।
वॉकिंग रनिंग एक्सरसाइज करनी है, मोर वाटर पीना है, पानी ज़्यादा पीना है, अदरक हल्दी तथा लहसुन खाना है। तो इससे आपकी जितनी भी तरह की खांसी है, पहले तो ये सोच लीजिए कोई भी जो क्रोनिक खांसी है वो अक्यूट खांसी की वजह से हुई है। आज खांसी को आप कंट्रोल कर लेते तो आपको क्रोनिक खांसी ना होती। ओके, तो अगर यह वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक तथा शेयर कीजिए। अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन की घंटे को ऑन कर दीजिए। ओके, अगर मेरे से पर्सनल ट्रीटमेंट लेना है तो मेरा व्हाट्सअप नंबर नोट कीजिए 93 562 34 925 93 562 34 925। अगर इंडिया से बाहर है तो +91 लगा दीजिए। अगर कोई सपोर्ट देना चाहते हो नीचे लिंक में दे दीजिए। ओके, तो आप सब ने इस वीडियो को देखा, आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। नेक्स्ट वीडियो के लिए चैनल को एक बार फिर कहता हूँ सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन की घंटे को ऑन कर दीजिए ताकि आपको बहुत फास्टली इसका इंफॉर्मेशन मिल जाए कि नया वीडियो अपलोड हो गया है। ओके, थैंक यू।